हाय एवरीवन, आई होप आप लोग सब ठीक ठाक है, खैरियत से हैं। चलिए जी, आज की वीडियो में मेरे पास है कुछ पार्सल जिनकी मुझे करनी है अनबॉक्सिंग। मैंने सोचा मैं क्यों ना आप लोगों के साथ मिलकर करूं, सो मैंने इसको एक बॉक्स में रखती हुए थे सारे पार्सल्स अपने, और आज मैं करूंगी आपके साथ इनको शेयर। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। पहला पार्सल मैंने जो है अनबॉक्सिंग मैंने इसकी कर ली है, और इसमें क्या है, इसमें है हमारे पास पफ, जो कि पाउडर पफ है। और ये मुझे इंस्टा पे इतने महंगे पड़ रहे थे ना, सो मैंने इसको दराज पे देखा और इसकी क्वालिटी 10/10 है। मतलब इतने ज़बरदस्त हैं अपने आपका पाउडर सेट करने के लिए, आपका मेकअप सेट करने के लिए। और ये मुझे 4 मिले हैं इतनी अफोर्डेबल प्राइस पे, वरना इंस्टा पे तो एक ही बहुत महंगा दे रहे होते हैं। और इसकी क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है। मतलब बहुत सारे मैंने और भी देखे, बट मुझे ये वाले जो मैंने ऑर्डर किए हैं ना, ये मुझे बड़े ही क्यूट लगते हैं और बहुत वायरल भी हैं ये। सो बेस्ट अफोर्डेबल, अच्छी क्वालिटी और दराज पे मुझे मिल गए हैं। तो मैं बहुत ज़्यादा खुश थी कि यार चलो मेरा मेकअप अच्छे से सेट हो जाएगा, क्योंकि दूसरे जो पफ होते हैं ना वो इतने अच्छे नहीं लगते मुझे जितना मुझे ये अच्छे लगते हैं। सो अनबॉक्सिंग करते हैं नेक्स्ट पार्सल की। इसमें मेरे पास क्या है मुझे नहीं पता। इसके अंदर से मुझे मिला ये एक पाउट, और मैं सोच रही थी इसमें क्या है, लेकिन मुझे अंदाज़ा हो गया था शायद मैंने ऑर्डर किए थे ब्रश, और मैंने फ़र्स्ट टाइम ही दराज से ऑर्डर किए हैं। अदरवाइज़ मुझे क्वालिटी की समझ नहीं आती कि दराज पे ब्रशेज़ की क्वालिटी क्या है। बट मैंने कर ली ऑर्डर, और मैं जो है ना अब आपको बता दूँ कि पैकेजिंग तो अच्छी थी, और क्वालिटी इसकी जो है मैं इसको नंबर दूँगी 10 में से 8। 2 नंबर इसलिए काटे हैं क्योंकि ज़ाहिर की बात है ये जो हैं अच्छे हैं, बट उस लेवल के नहीं हैं जो मेरे पास पहले हैं। मैंने इंस्टा पे जो महंगे बाय किए हुए हैं, बट नॉट बैड। इसको आप यूज़ कर सकते हैं, अच्छे हैं, अफोर्डेबल प्राइस में हैं। और इसमें बस फ्लफ़ी सा ब्रश नहीं थे आई मेकअप में, सो मैं थोड़ा सा हर्ट हुई, बट ऑल ओवर गुड। इसको आप बाय कर सकते हो, पैसे वेस्ट वाली बात नहीं है। सो उसके बाद चलते हैं अपने नेक्स्ट पार्सल की तरफ। ये मेरा फेवरेट पार्सल था, जो मुझे जिसका बहुत ज़्यादा वेट था। मैंने ये कब से ऑर्डर किया हुआ था, फाइनली मुझे मिल गया। मेरी आई लैशेज़, क्योंकि मुझे आई लैशेज़ इतनी पसंद हैं, लेकिन लगती बड़ी मुश्किल से हैं, बट आपकी पूरी मेकअप लुक की जान होती है आई लैशेज़। सो इसमें 10 पेयर्स हैं, अफोर्डेबल है, क्वालिटी इसकी अच्छी है, बिकॉज मैं पहले भी यूज़ कर चुकी हूँ दराज की आई लैशेज़। काफ़ी अच्छी होती हैं, महंगी भी नहीं होती। इंस्टा पे तो पेजेस लूट रहे हैं, लिटरली आपको लूट रहे हैं। तो दराज पे ना जो आई लैशेज़ हैं अच्छी वाली बहुत कमाल की होती हैं, अफोर्डेबल भी होती हैं निस्बत इसके इंस्टा के पेजेस से, जिन्होंने इतनी लूट मार मतलब की हुई है ना इंस्टा पे। तो ये तो बेस्ट है। इसमें 10 पेयर आपको मिल जाते हैं, अफोर्डेबल है, क्वालिटी अच्छी है, 10/10 इसकी क्वालिटी है। सो आप इसको ज़रूर बाय करें, क्योंकि ये आपके पैसे भी बचत हो रही है आपके पैसों की। वरना अगर आप इंस्टाग्राम से बाय करेंगे तो आपको बहुत महंगी पड़ेंगी। बट दराज पे ये मुझे मिल रही हैं 10 पेयर्स अफोर्डेबल प्राइस में, क्वालिटी 10/10 है, तो ज़बरदस्त। सो हाई रिकमेंडेड है मेरी तरफ से। तो दराज पे कुछ चीज़ें अच्छी मिल जाती हैं, कुछ चीज़ें बोंगी मिल जाती हैं, लेकिन हर चीज़ बोंगी नहीं होती और हर चीज़ अच्छी भी नहीं होती। सो इसके जो लिंक हैं मेरी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे, तो आपने डिस्क्रिप्शन चेक करनी है ताकि आपको आसानी से ये लिंक मिल सके। सो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी कि मेरी लैशेज़ आ गई हैं, और मैं अब लगाऊंगी, अच्छा कंटेंट पोस्ट करूंगी। सो अब करेंगे अपने नेक्स्ट जो पार्सल्स हैं उनकी अनबॉक्सिंग। और इसमें से मेरे क्यूट से निकले ब्यूटी ब्लेंडर्स, बट मुझे गुस्सा आया कि यार मैंने तो बड़े मंगवाए थे, ये छोटे पिद्दे से क्या निकल आए हैं। लेकिन खैर बहुत ज़्यादा क्यूट थी पैकेजिंग इसकी, लेकिन मैं समझ नहीं पा रही थी कि अब मैं इससे अपनी फाउंडेशन कैसे लगाऊंगी। लेकिन फिर मुझे दिमाग में आया मे बी कि मैं इसको वॉश करूं और ये बड़ा हो जाए, ऐसा भी तो हो सकता है ना। और अगर नहीं भी हुआ तो मैं इसको जो है अपने कंसीलर के लिए, जो है कंसीलर की ब्लेंडिंग के लिए इसको यूज़ कर लूँगी, हाईलाइटिंग के लिए यूज़ कर लूँगी। सो मैंने खुद को जो है ना इस तरह कह के रिलैक्स कर लिया कि अच्छा जी इस तरह। अच्छा, इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी थी, 10/10 इसकी क्वालिटी थी, बहुत ज़बरदस्त थी। अगर आपको कंसीलर की ब्लेंडिंग के लिए मुश्किल होती है बड़े ब्यूटी ब्लेंडर से, तो आप ये छोटे से मिनी ब्यूटी ब्लेंडर्स बाय कर सकते हो। इससे आपका कंसीलर अंडर आइज़ पे अच्छे से फिक्स हो सकता है। बहुत अच्छे थे ये मिनी ब्यूटी ब्लेंडर्स, आप इसको ज़रूर ट्राई करना। और नेक्स्ट लास्ट हमारा आता है पार्सल, जो कि बहुत ही क्यूट सी जो है पिन है आपके बालों के लिए। जो मेकअप ट्यूटोरियल्स करते हैं, हमारे बाल जो हैं वो छोटे छोटे से आगे आ जाते हैं, तो ये स्पेशली ब्लॉगर्स के लिए है, यूट्यूबर्स के लिए है जो मेकअप ट्यूटोरियल शूट करते हैं, तो उनके बालों को कवर करने के लिए। मैंने फ़र्स्ट टाइम इसको लगाया, मैंने बहुत ज़्यादा ब्लॉगर्स को देखा था, मैंने कहा कि मैं भी इसको जो है ना
ऑर्डर करूँगी और लगाऊँगी। और इतनी ज़बरदस्त क्वालिटी थी ना इसकी, इतनी क्यूट, मतलब इतना बंदा क्यूट लगता है इसको लगा के। और आपका मेकअप भी आसानी से हो जाएगा, कोई आपके बाल तंग नहीं करेंगे। सो बेस्ट है, अफोर्डेबल है, क्वालिटी 10/10 है। ज़रूर ट्राई करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। और मुझे इंस्टा पे आपने फॉलो कर लेना है, यहाँ पे लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लेना है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।